टोस्ट रखे हुए हैं और ये देखो कैसे कर रहा है टोस्ट लेने के लिए। जो क्या हो गया, मन ललचा रहा है क्या? जो मन ललचा रहा है, मन ललचा रहा है। ये रहा टोस्ट और इसको देखो कैसे मुझे लगा है। डाल दो। ले गया गाइस, बैठ के आराम से खाएगा। उससे कोई ले नहीं सकता गाइस। नहीं ले सकता हूँ, मैं ले सकता हूँ। हाँ, छीन नहीं सकता कोई। जा खाने में आ रहा है। बेटी